ये जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखें, ये एक कबूतर है इसने भी 2 अंडे दिए हुए हैं और इनका रेट होता है अंडों का तकरीबन 20 से 22 दिन के अंदर ये अपने बच्चे निकाल लेते हैं। और इसी तरह ये भी पड़े हुए हैं और बाकी भी इनके घोंसले वोंसले बने हुए हैं। कुछ दिनों के बाकी दूसरे भी अंडे देने लग जाएंगे। सही है, मज़ीद मालूमात के लिए आप कमेंट भी कर सकते हैं।